श्रीमती जी ने आज लगातार 3 बार टोका। पहली बार ढंग से पोछा नहीं लगाने पर, दूसरी बार रसोई में बर्तन सही तरीके से साफ नहीं होने पर, और तीसरी बार कपड़ों की ढंग से धुलाई नहीं होने पर। मैं थक हार कर चुपचाप कमरे में जाके लेट गया। इतने में मोबाइल में एक विज्ञापन देखा, पत्नी को अपने वश में करें। बाबा बटुकनाथ, और नीचे उनके मोबाइल नंबर लिखे हुए थे। मैंने तुरंत बाबा जी को फ़ोन लगाया और बोला, जय हो बाबा बटुकनाथ की। उधर से एक बच्ची की आवाज़ आई, सर बाबा जी अभी रसोई में बर्तन साफ कर रहे हैं। बाद में कपड़े साफ करेंगे, कपड़े धोएंगे, और आप 2:30 बजे के बाद में उनसे बात कर लें। मैं भी समझ गया। मैं चुपचाप उठा और आवाज़ दी, भगवान रिन की साबुन ख़त्म हो रही है, जल्दी से मंगवा देना, वरना फिर कपड़े ढंग से नहीं धुलेंगे।